सब लोग कैसे तो उम्मीद करता अच्छे होंगे दोस्तों। तो खींच तो कल मैंने इस 4440 को रिपेयर किया था, ठीक है। तो इस पे कस्टमर के जो है, तो इस पे हम लोग का आईसी से फॉल्ट आ चुका था, ठीक है। तो ये हम लोग का आईसी एक जगह पे देखिए, ये हम लोग का तो एक ही का काम का आईसी है, ठीक है। तो इस जगह पे एक काम करेगा, ठीक है। तो इस जगह पे पोटेंशियोमीटर के भी वायर भी जगह टूट गए हैं एक, ठीक है। तो इस जगह पे कोई बात नहीं, तो इस जगह पे मैं लगाऊंगा, ठीक है। और देखिए तो इस जगह पे आपको एक आईसी इस जगह पे लगाना पड़ेगा, ठीक है। कोई सा भी आईसी हो सकता है, ठीक है। तो देखिए मान के चलिए एक ये साइड वाला अब ये साइड वाला, ठीक है। तो दोनों ही आईसी जगह पे तो खराब है। कल के वीडियो नहीं देखा तो मैं कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक लगा दूंगा, उस जगह पे जाकर देख सकता है आसानी से, ठीक है। तो इस जगह पे सबसे पहले इसको आईसी में चेंज करूंगा। अब क्या आईसी लगाऊंगा इस वीडियो में आसानी से आप सीख जाएंगे, ठीक है। तो देखिए तो इस जगह पे मैं तो जो अभी नया आईसी, ठीक है। तो नया आईसी जगह पे लगाऊंगा नहीं, ठीक है। अब क्यों नहीं लगाऊंगा तो मैं बाद में बताता हूँ, ठीक है। तो चलिए इस जगह पे सबसे पहले इसको निकाल लेते हैं। तो एक इस जगह पे प्लस की जरूरत पड़ेगा इससे। तो ये आईसी एक खुल गया है, ठीक है। एक बोलते मतलब स्क्रू, एक आईसी तो नहीं है, ये एक स्क्रू खुल चुका है इस जगह पे। और ये दो इस जो बोल्ट है, ठीक है, ये हम लोग का दोनों ही बोल्ट आपको इस जगह पे खोलना पड़ेगा, तब जाकर जो इससे आईसी से ऊपर से ये आएगा, ठीक है। तो चलिए इसको भी खोल लेते हैं। तो इस पे थोड़ा दिक्कत हो रहा है खोलने पे। तो मैं इसको आपको सामने इसको चेंज करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो आप लास्ट तक वीडियो देखना, इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाली है, ठीक है, ठीक है। तो ये हो गया, ठीक है। देखिए तो ये भी निकल गया। ये हम लोग का नया ही बोर्ड लग रहा है देखने पे, ठीक है। हम लोग का नया बोर्ड ये हम लोग का दोनों ही आईसी खराब हो चुके हैं। ये जो दोनों ही आईसी खराब हो जाते दोस्तों, ठीक है। तो इस जगह पर आपको लोकल आईसी ही लगाना पड़ेगा। अब इस पे तो पुराना आईसी डालना पड़ेगा, ठीक है। तो इस पे मैं पुराना ही आईसी जगह पे लगाऊंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को जरूर देखना। क्यों देखिए आपको थोड़ा आपको समझा देता हूँ सबसे पहले। तो ये हम लोग का कौन सा है, ये हम लोग को ऑडियो के इस जगह पे था, कोई बात नहीं। देखिए तो इस जगह पे साउंड आएगा कहाँ से वो भी आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये जो आईसी है ना दोस्तों, तो इस जगह पे आईसी हम लोग का ब्लास्ट हो चुका है। देखिए देखिए ये आईसी हम लोग का इस जगह से फट चुका है। इसको मैं खोल लूँगा, इसको तो मैं बाद में रिपेयर कर लूँगा अच्छा से। देखिए तो इसका आईसी जो है ना, तो ये आईसी देखिए फट चुका है यहाँ से। देखिए इस जगह से देखिए ऐसे करके चला गया ये आईसी। और एक ये आईसी है, तो इस जगह पे आईसी पे कोई भी साउंड नहीं आ रहा है इस आईसी पे। देखिए इस साइड भी फटा हुआ है ये आईसी, ठीक है। देखिए आप इस जगह पे देख सकते हैं। तो चलिए कोई बात नहीं। तो सबसे पहले मैं कौन सा आईसी चेंज करूँगा, ये आईसी ही चेंज करूँगा, ठीक है, ये वाला आईसी। तो सबसे पहले मैं इस जगह पे क्या करूँगा दोस्तों, इसका जो देखिए ये जो इसका जो जंपर है, ठीक है, इस जगह से मैं निकाल लूँगा। इस जंपर को मैं इस जगह पे नहीं रखूँगा। अब इस पर क्यों नहीं रखूँगा दोस्तों, देखिए इस जगह पे रखने से हम लोग का ये जो आईसी है ना, ये हम लोग का दोबारा से ख़राब होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो देखिए इस जगह से मैंने इसको जंपर निकाल दिया है, ठीक है। तो इस पर हम लोग का कोई भी वोल्टेज इस जगह पे जाएगा नहीं, मतलब ठीक है। इसको ऐसे ही रख देते हैं। और ये वाला आईसी है, तो इस वाला आईसी मैं कैसे निकालूंगा वो जगह पर आप देख सकते हैं आसानी से, ठीक है। तो चलिए इसको भी अच्छा क्लियर निकालने का आपको सिखाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले इस जगह पर आपको पेस्ट दे देना है। कोई भी प्रिंट नहीं निकलेगा, आप देखिएगा, ठीक है। आपको अच्छा से ही पेस्ट लगाना पड़ेगा इस जगह पे, तब तक ये हम लोग आसानी से निकल जाएगा, ठीक है। अब इस जगह पे थोड़ा बहुत मैं सोल्डिंग कर लूँगा। देखिए थोड़ा
देखिए तो ठीक है, तो इस साइड आपको ऐसे ऐसे वो करना पड़ेगा। हल्का हल्का एक एक करके पिन इस जगह से नीचे की साइड आ जाएगा। देखिए आप डी सोल्डिंग की मदद से भी कर सकते हैं, ठीक है। आप यदि ऐसे यदि नहीं सकेंगे तो आप डी सोल्डिंग के वायर भी लेके इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ऐसे चलिए मैं इसको डी सोल्डिंग वायर से ही निकाल लेता हूँ थोड़ा थोड़ा, ठीक है। तो इसको आपको निकाल के दिखाता हूँ, तो हम लोग का वीडियो लंबी हो जाती है दोबारा से, ठीक है। तो चलिए इसको मैं निकाल लेता हूँ आईसी को। तो दोस्तों इस जगह से आईसी निकाल चुके हैं, ठीक है। तो इस जगह पे देख सकते हैं, तो इस जगह पे आईसी जो है, तो इस जगह पे देखिए ब्लास्ट हो चुका है एक साइड, देखिए इस जगह पे भी, और इस जगह से देखिए इस जगह पे भी। देखिए अब क्यों ऐसा होता है दोस्तों, देखिए अब जब भी इस जगह पे देखिए माइनस जो प्लस जो स्पीकर के जो वायर यदि एक साथ यदि टच कर देंगे ना, तो ये हम लोग का आईसी का जो खराब होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो इस जगह पे हम लोग का आईसी ब्लास्ट हो चुका था, ठीक है। तो कल को भी मैंने बोला था ये हम लोग का आईसी खराब हो चुका है, और इस जगह पे आईसी भी ब्लास्ट निकल गया इस जगह पे, ठीक है। तो कोई बात नहीं, अभी हम लोग का फटा हुआ आईसी ये हम लोग का चलेगा नहीं। अब कैसे इस जगह पे देखिए, और अब देखिए तो इस जगह पे देखिए, अब मैं इस पर क्या आईसी लगाऊंगा, नया वाला आईसी नहीं, ये हम लोग को लोकल होती है, ठीक है। तो इस जगह पे देखिए दूसरा बोर्ड अभी इसको निकाल के, एक आईसी हम लोग का ये वाला आईसी सही है और ये वाला आईसी खराब है, ठीक है। तो इसका जो आईसी है इस जगह से निकाल के मैं इस जगह पे फिक्स करने वाला हूँ, ठीक है, आपको सामने। तो ये हम लोग का देखिए, मान के चलिए ये जो आपको मान के चलिए ये हम लोग का 40 रुपये पे आईसी का रेट है, ठीक है। तो इस जगह पे आप 50 रुपये पे भी इसी जगह पे ले सकते हैं, ठीक है। कोई भी इस जगह पे दिक्कत होने वाला बात नहीं है। अब क्यों देखिए लोकल आईसी ना ज़्यादा दिन टिक नहीं पाता, और एक हम लोग का जो साउंड क्वालिटी है वो हम लोग का साउंड क्वालिटी अच्छा भी नहीं दे पाता है, ठीक है, लोकल आईसी। अब ये जो आईसी है ये हम लोग का बोट का आईसी है, आपको अच्छा खासा साउंड आपको मिल जाएगा, ठीक है, कोई भी दिक्कत होने वाला बात नहीं है, ठीक है। तो चलिए इसको आईसी जो है मैं इसको निकाल के इस जगह पे फिक्स करना आपको सिखाऊंगा, ठीक है। चलिए इस जगह से इस बोर्ड से मैंने आईसी इस जगह पे निकाल लिए हैं, ठीक है। तो ये रहा आईसी, ठीक है। तो इस जगह पे देखिए कंपनी का जो नाम है तो ये हम लोग का अलग अलग हो सकता है, ठीक है। तो इस जगह पे हाँ, तो इस जगह पे हम लोग का कंपनी जो है अलग अलग हो सकता है, क्योंकि हम लोग का ये हम लोग का 4440 के लिए बना गया है, ठीक है। और ये जो अलग है और ये अलग है, ठीक है। तो चलिए इस जगह पे सबसे पहले जो ये हम लोग का नया आईसी है नहीं, हम लोग का पुराना आईसी है। तो इस जगह पे कैसे फिक्स करेंगे, देखिए ऐसे आपको इस जगह पे फिक्स कर देना। तो मैं कैसे कर रहा हूँ आपको वैसे ही जैसे देख के करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए तो इस जगह पे जो स्क्रू है, तो इस जगह पे मैं टाइट कर दूंगा 2 ही स्क्रू, ठीक है। तो इस जगह पे मैं 2 ही स्क्रू इस जगह पे टाइट करूंगा। इस पे क्यों, तो इस जगह पे आपको पता चल जाएगा, ठीक है। इसको ऐसे मैं तो इस जगह पे एक ही आईसी लगा रहा हूँ, ठीक है। 2 यदि आईसी लगाता तो इस जगह पे 2 इस जगह पे स्क्रू मारना पड़ता, ठीक है। तो दोनों ही पे इस जगह पे एक भी मारने से काम चल जाएगा। इस पे आपको अच्छा से टाइट करना पड़ेगा तब जाएगा, ठीक है। इस जगह पे हीट सिंक पेस्ट भी दे सकते हैं आप। तो इस जगह पे जो सोल्डिंग मैं बाद में ही करूँगा इस पर सोल्डिंग, ठीक है। और देखिए तो इस जगह पे जो जो खराब जो आईसी है, ठीक है, वो हम लोग का आईसी हीट होने वाला नहीं है। क्यों, इस जगह से जो इसका जो जंपर मैंने इस जगह पे निकाल दिए हैं, ठीक है। तो ये रहा हो गया है इस जगह पे, और एक इस जगह पे प्रिंट निकल गया।
कोई बात नहीं, तो इसको मैं इस जगह से निकाल दूंगा। तो कोई बात नहीं, तो चलिए इस जगह पे सोल्डिंग भी कर लेते हैं, ठीक है। तो आप वही जगह पे सोल्डिंग कर लेना, तो मैं जगह पे करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो चलिए, तो इस जगह पे मैं थोड़ा थोड़ा इस जगह पे सोल्डिंग करने वाला हूँ। ये एक दूसरे से जो प्रिंट ना, तो जगह पे शॉर्ट नहीं होना चाहिए, तो हम लोग का जो आईसी खराब भी हो सकता है, ठीक है। अब देखते हैं एक प्रिंट जो है तो इस जगह पे नहीं टूटा हुआ, एक प्रिंट इस जगह से, ठीक है। तो कोई बात नहीं, तो इस जगह से मैं इस जगह से एक वायर लेके इस जगह पे मैं जंपर मारूंगा इसको, ठीक है। चलिए इस जगह से एक जंपर मार लेते हैं इस जगह पे। अब जाके ये हो गया। अब इस पे देंगे सप्लाई। चलिए इसको आपको चेक करवा देते हैं, इसको सप्लाई देंगे। तो इस स्पीकर का वायर ये रहा। एक होने वाला है इस जगह पे, और एक स्पीकर का वायर होगा इस जगह पे। ये हो गया, ठीक है। और आपको इस जगह पे सप्लाई देना पड़ेगा। तो सप्लाई भी देके आपको दिखाते हैं। तो ये रहा वायर। तो चलिए इसको इस जगह से छील लेते हैं। तो ये हो गया, ठीक है। कौन सा हम लोग का ग्राउंड और कौन सा प्लस है? ये वाला प्लस है, और ये वाला ग्राउंड के लिए इस्तेमाल किए गए हैं। तो ये हो गया, ठीक है। अब इस जगह पे देखिए, इस जगह पे तो मैं चला के आपको दिखाऊंगा नहीं, ठीक है। अब क्यों नहीं दिखाऊंगा दोस्तों, ठीक है। तो इस जगह पे, तो इस जगह पे मैं इस पे बाद में कनेक्शन कर लूँगा। सिर्फ आपको इस जगह पे आईसी लगा कर मैंने इस जगह पे चेक करूँगा, ठीक है। तो मैंने कल इसको वीडियो बनाया है, तो इसको मैं लंबी नहीं करना चाहता हूँ, इसको जो वीडियो है वही, ठीक है। इसलिए और इसका जब बन जाएगा तो मैं एक शॉर्ट वीडियो आपको बना के इस पर डाल दूँगा, ठीक है। कोई बात नहीं, तो इसको मैं थोड़ा तरीके से देखिए। अब देखिए, तो मैं एक नुकीली चीज लेके इस जगह पे, तो इस जगह पे आपको हामिंग का साउंड सुनाई दे रहा है, ठीक है। अब नहीं सुनाई दे रहा, ठीक
आपको पता चल जाएगा। ये हम लोग का दोनों ही आईसी खराब है, तो इसको मैंने आईसी लगा दी, तो हम लोग का प्रॉपर तरीके से हम लोग का चलने लगा। ठीक है, तो चलिए मैं इसको कनेक्शन बाद में कर लूँगा। ठीक है, तो आज की वीडियो इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, और नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन मत भूलना। ठीक है, स्वस्थ रहो, मस्त रहो। और इसको जब फुल वायरिंग जब हो जाएगा तो मैं आपको इस जगह पे शॉर्ट वीडियो आपको बना के आपको दिखाऊंगा जरूर। ठीक है दोस्तों।